हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको कल्याण चार्ट यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज आप सभी के लिए लाया हूँ सोने की चिड़िया 8 अप्रैल बुधवार के दिन रहेगा। कल्याण रोमन बाजार के लिए चलेगा दोस्तों। अंक रहेगा 857। 3 अंक OTC, साइड में पैनल, MP पैनल, CP पैनल। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करें। चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें।